ए भाई रुक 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 रुक। ए भाई घंटी की आवाज कहाँ से आ रही है? अरे भाई वो आज दोनों चड्डी गीली हो गई थी तो अबे साले। ए भाई रुक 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 रुक। ए भाई घंटी की आवाज कहाँ से आ रही है? अरे भाई वो आज दोनों चड्डी गीली हो गई थी तो तो अबे साले।